हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आप लोग कैसे, उम्मीद करता हूं कि आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो सो गाइस, जैसा कि बता दें अभी हम लोग पहुंच गए हैं गोरखपुर चिड़ियाघर। तो चलिए दोस्तों, गोरखपुर चिड़ियाघर जो भी है पूरा दिखाते हैं आप लोग को। तो बने रहिए हमारे वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए आगे का जो भी है चिड़ियाघर जो भी पूरा लोकेशन आप लोग को दिखाते हैं। तो बने रहिए हमारे वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो सो गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अगल बगल का नज़ारा जो चिड़ियाघर के अंदर जो हम पहुंच गए हैं, और अगल बगल का नज़ारा आप लोग को जो दिखाई दे रहा है। और आप लोग देख सकते हैं हमारे बैक साइड में दिखाई दे रहा है कितने लोग आए हैं चिड़ियाघर में घूमने के लिए। तो काफ़ी लोग आए हुए हैं। अभी जो है बाहर का भी लोकेशन काफ़ी अच्छा दिख रहा है, तो सब आप लोग को दिखाएंगे। तो देख सकते हैं आप लोग जो कि हमारे बैक साइड में आप लोग देख सकते हैं पूरा लोकेशन कितना अच्छा से दिखाई दे रहा है। तो सो गाइस, अभी देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे देखिए कितने बच्चे लोग दौड़ रहे हैं। और क्यों दौड़ रहे हैं अभी दिखा रहे हैं। देखिए वहाँ पे हरना बना हुआ है जो कि मतलब क्या कहते हैं, पत्थर का जो बना हुआ है उस पर बैठ के लोग फ़ोटो वगैरह शूट कर रहे हैं। तो काफ़ी बच्चे जो हैं कि उत्साहित होते हैं, देखते हैं कोई भी ऐसा चीज़ तो चारों तरफ घूम रहे हैं। तो सो गाइस, जैसे कि हम बता दें काफ़ी बड़ा है जो कि गोरखपुर का चिड़ियाघर है, बहुत ही बड़ा है। तो मतलब जहाँ तक कोशिश करेंगे कि सब कुछ जो भी यहाँ का है जो दिखाने की पूरी कोशिश करेंगे। और लेकिन देखिए क्या होता है, बहुत लंबा है, समझ लीजिए कि काफ़ी दूरी तय करना पड़ रहा है। तो चलिए पूरा वीडियो आप लोग को दिखाते हैं। तो सो गाइस, आप लोग देख सकते हैं हमारे बैक साइड में देखिए कितना हरना दिखाई दे रहा है और अपने में लड़ रहे हैं सब। देखिए कैसे लड़ रहे हैं सब। देखिए अभी लड़ रहे हैं सब, देखिए कैसे लड़ रहे हैं सब। वहाँ आप देख सकते हैं भाई लोग, ओ भाई साहब, वो देखिए कैसे लड़ रहे हैं सब। तो देख सकते हैं आप लोग पूरा नज़ारा दिखाई दे रहा है। और देखिए हमारे बैक साइड में उधर जो बड़ा सा हरना है, अभी आप लोग को दिखा रहे हैं। चलिए वहाँ पे चलो, भाग चलो। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं एक कौन सा क्या चीज़ है भैया, दरियाई घोड़ा है। दरियाई घोड़ा है, देखिए भाई साहब अजीबोगरीब दिखने के लिए मिल रहा है।
दोस्तों गोरखपुर का जो भी है चिड़ियाघर आप लोगों ने पूरा वीडियो देख ही लिया होगा। तो आई होप वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो करते हैं एंड और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।